अरे राहुल, तुम इतने परेशान क्यों दिख रहे हो? सब ठीक तो है ना? क्या बताऊं यार, फैमिली में सब ज्यादातर बीमार हैं। कोई सर दर्द से परेशान है तो कोई बॉडी पेन से, और सर्दी खांसी तो जाने का नाम ही नहीं ले रही है। तुम मैक्सिकन लाइफ केयर की मैक्सिकोल्ड प्लस टैबलेट ले लो। ये दूर करे सर दर्द, बदन दर्द, सर्दी, खांसी, बुखार जैसी सभी प्रॉब्लम्स को और दे तुरंत राहत। सभी प्रॉब्लम्स के लिए सिर्फ एक मेडिसिन? हाँ, वो भी बिना किसी साइड इफेक्ट के और मिले अफोर्डेबल प्राइस पे भी। इस कोरोना में घर बैठे मेडिसिन ऑर्डर करो ऑनलाइन मैक्सिकन लाइफ केयर से। भाई, तुमने तो मेरी परेशानी दूर कर दी। मैं अभी मैक्सिकोल्ड प्लस टैबलेट ऑर्डर करता हूँ। अब अपनी परेशानियों को करें छूमंतर मैक्सिकोल्ड प्लस टैबलेट के साथ और कॉल करें 7987-232-386 पर। ये मेडिसिन आपके नजदीकी मेडिकल स्टोर पे भी उपलब्ध है।